पाटनागढ़ पुलिस लुआसिंघा एरियानु 100 पेटी कप सिरप जबत करिछि। सबु हेइकरी 18,000 बोतल पेटी भितरे थिबार जना पड़िछि। पाटनागढ़ लेखन छोट शहर थी एतेटे कप सिरप जबत हेबा परे यादे भाबबा के पड़ुछि जे ई सबु कप सिरप केनु आसुछे आर इतार चेर केते दूर तक लंबिछे। सूचना हिसाब लुहासिंघा अंचल थी गुटे गुदाम घरु एते परिमाण रो बेआईन कप सिरप जबत हेइछि। बेआईन कप सिरप रखिथिबार माफिया जनक फेरार हो जाइछि। से केन्ता करी केन्नु एतेटे कप सिरप बोतल आनिथिला तार तदंत आरंभ करिछे पाटनागढ़ पुलिस। फिर पाटनागढ़ न 16,000 बोतल जबत करिछे पुलिस। जिला प्रशासन रो तत्परता परे भी ई बेआईन निशा कारबार कमबार नाही। गोटे सांबादिक सम्मेलन थी अभियुक्त सत्यनारायण अग्रवाल और गुलू फेरार हेइथिबार सूचना दैछन बलांगीर एसपी श्री संदीप संपत। बहुत मात्रा रे जो कप सिरप अच्छी इस कप सिरप भितर कोडियन रोची तो बहुत बड़ा स्टॉक अच्छी एमती आम खबर पाई से खबर पाइला आम जॉइंट टीम फॉर्म करें दरबा एसी नायक बाबू थे आम पाटनागढ़ एसी प्रियंका मैडम थे ये ग्रुप नेतृत्व करते आम एसडीओ पाटनागढ़ नायक बाबू खबर पाइला आम तुरंत जड़ाव करी से गोडाउन रेड करी गोडाउन आम वर्तमान अपन देखिए 100 पैकेट कप सिरप सीज कर गोटे पैकेट रे 160 नंबर ऑफ बॉटल रोचु तो ये हाराहारी 16,000 कप सिरप बॉटल वर्तमान सुधा आम सीज कर कप सिरप कमर्शियल कॉस्ट है अप्रोक्सीमेट 25 लाख। बलांगीर गुप्तेश्वर पुष्टि रिपोर्ट भाग्यप्रभा न्यूज।